जी समीरा, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। हाँ जी, क्या हाल है आपका? बिल्कुल ठीक। हाउ डू यू फील? आई फील गुड नाउ। वेरी गुड। वेरी गुड। तो कहाँ से आई हैं आप? मैं कनाडा मॉन्ट्रियल से आई हूँ। अच्छा, तो क्या सोच के आई थी? जब मैं आई थी ऑनेस्टली मुझे बहुत सारे डाउट्स थे कि पता नहीं कैसा होगा, लेकिन मैंने आपके बारे में इंटरनेट पे बहुत सारा रिसर्च किया था, फिर उसके बाद आई थी। अच्छा। सो कहीं ना कहीं मुझे सेटिस्फेक्शन थी कि जो भी मैंने देखा है इंशाल्लाह वैसे ही होगा। जो मेरा स्माइल मेकओवर हुआ है, आई एम हैप्पी, इट्स वेरी गुड। अच्छा, तो हमने आपका क्या प्रोसीजर किए थे? एक्चुअली मुझे गम डिजीज़ थी, उसकी वजह से मुझे कुछ दांत निकलवाने थे, तो उनके ऊपर फिर ब्रिजेस और ये वो सारा हुआ है। अच्छा। तो अब जो मेरा स्माइल है वो आई एम हैप्पी। So you had a complete smile makeover या and you're happy? या Okay, good.